देखो प्यारे बच्चों, ये है बुलडोजर टॉय। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। बच्चे इस खिलौने के साथ मजे से खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है एक्सकवेटर टॉय। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई करने वाली मशीन कहते हैं। ये खिलौना बच्चों के लिए बहुत मजेदार है। देखो प्यारे बच्चों, ये है क्रेन टॉय। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने के साथ खुश हो जाते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है डंप ट्रक टॉय। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये खिलौना बच्चों के खेल को और मजेदार बना देता है। देखो प्यारे बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर टॉय। सीमेंट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। बच्चे इस खिलौने से खेलकर एंजॉय करते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है लोडर टॉय। लोडर को हिंदी में लोडर कहते हैं। ये खिलौना बच्चों के लिए बेहतरीन है। देखो प्यारे बच्चों, ये है रोड रोलर टॉय। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। बच्चे इस खिलौने के साथ हंसते खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है फोकलिफ्ट टॉय। फोकलिफ्ट को हिंदी में फोकलिफ्ट कहते हैं। ये खिलौना बच्चों को बहुत पसंद आता है। देखो प्यारे बच्चों, ये है ट्रैक्टर टॉय। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। बच्चे इस खिलौने के साथ देर तक खेल सकते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है बैकहो टॉय। बैकहो को हिंदी में बैकहो कहते हैं। ये खिलौना बच्चों के खेल के लिए बेहतरीन है। A B C D E